Hello and welcome back, dear children, to the Brain Root series by Amit Publishing House. I'm Vandana and we are learning grammar. So children, this is your book and the name of your book is Grammar, Glitter, Odyssey, and this is book 7. So today we are going to start with chapter number 2 and the name of the chapter is Nouns. So let's start. As you already know what are nouns, so we will be learning some new topics here. So let's revise what is a noun. A noun is the name of a person. Noun kya hai? Kisi bhi person ka, place ka, animal ka, thing ya fir quality ke name ko kehte hain. All naming words are noun. Jitne bhi naming words hain wo noun hote hain. In this chapter, we will learn about proper noun, collective noun, abstract noun, nouns number, common, material and gender. So let's see how many parts noun is divided into. It's divided into proper noun, common noun, collective noun, material noun and abstract noun. Now, let's learn more about them. So proper noun is the name of a particular person, place or thing. किसी भी particular person, place या फिर thing के name को हम proper noun कहते हैं. For example, Aman, Delhi, Mount Everest. So ये सारे जो words हैं, ये सारे क्या है? One and only हैं. Next is common nouns. Name given to any person or thing in general. किसी भी person या thing का जो name दिया जाता है in general, उसे कहते हैं common noun. For example, girl can be any girl, child, fish, etc. Next, the third one is collective noun. Name given to a group of person or thing in of the same class. एक ही तरीके के चीजों की बात करना, उसके group की बात करने को ही हम collective noun कहते हैं. For example, army, class, herd, etc. Next is material noun. Name given to matter or substance of which things are made. So, यहाँ पे material noun क्या है? किसी भी substance की बात जहाँ पे की जाती है उसे हम material noun कहते हैं. For example, paper एक material है जिससे बहुत सारी चीज़ें बनती हैं. Books बनते हैं, copies बनती हैं, brass, milk, etc. Similarly, the fifth one is abstract noun. Name given to an action. किसी भी action के name को, art के name को, science condition, feeling, quality, state, etc. इन सब के नेम को हम abstract noun कहते हैं. For example, bravery, pain, beauty, etc. तो abstract noun ऐसी चीज़ है जिसे आप feel कर सकते हो, you cannot touch it. Clear? Proper nouns, collective nouns, abstract noun and material nouns can also be used as common noun. So इन सब को हम common noun के रूप में भी use कर सकते हैं. They are then use in the plural number. इन्हें जो हम plural number में use करते हैं और have an article placed before them. या फिर इनके पहले एक article लगा देते हैं. For example, the first example is Mother Teresa serves the poor of India. तो यहाँ पे ये जो sentence है Mother Teresa क्या करती हैं? India के जो poor हैं उनका ध्यान रखती हैं. So यहाँ पे Mother Teresa क्या है? एक person का नाम है जो इस पूरी दुनिया में इकलौता है. So that's why Mother Teresa is proper noun. बट जब हम सेकेंड सेंटेंस को देखते हैं तो हमने देखा शी इज द मदर टेरेसा ऑफ माई कंट्री. वो जो लड़की या वो जो लेडी है वो मेरे कंट्री की मदर टेरेसा है. तो यहाँ पे मदर टेरेसा उस पर्टिकुलर पर्सन की बात नहीं हो रही है जो यहाँ पे था. यहाँ पे उस उपाधि आप कह सकते हैं एक तरीके से उपाधि दी जा रही है कि वो मेरे कंट्री के लिए या मेरे देश के लिए मदर टेरेसा जैसी है मदर टेरेसा नहीं है. सो यहाँ पे जो मदर टेरेसा वर्ड है वो एक कॉमन नाउन के रूप में यूज किया गया है. सो चिल्ड्रन लेट्स क्विकली डू दिस एक्सरसाइज. दिस इज एक्सरसाइज नंबर ए. पॉइंट आउट द नाउन इन द फॉलोइंग सेंटेंसेज. यहाँ पे जो है कुछ सेंटेंसेज हैं इसमें आपको नाउन को फाइंड आउट करना है. And state whether they are common, proper, collective, abstract or material. और ये भी बताना है कि इन सब में से कौन सा वो noun है. First one is honesty is the best policy. तो यहाँ पे honesty और policy ये दोनों क्या है? Noun. तो honesty को हम
फील कर सकते हैं, हम उसे टच नहीं कर सकते पॉलिसी. सो दीज टू आर एब्स्ट्रैक्ट नाउन. दीज टू आर एब्स्ट्रैक्ट नाउन. नाउ द नेक्स्ट वन इज बर्ड्स मेक देयर नेस्ट इन ट्रीज. बर्ड्स जो है अपने नेस्ट बनाती हैं ट्री में. सो यहाँ पे नाउन कौन कौन से, पहले उन्हें फाइंड आउट करते. बर्ड नेस्ट एंड ट्री. सो चिल्ड्रन यहाँ पे बर्ड नेस्ट और ट्री ये तीनों ही नाउन जो है कॉमन नाउन है. कोई भी बर्ड हो सकती है, कोई भी ट्री हो सकता है और कोई भी नेस्ट हो सकता है. थर्ड वन, अ कमिटी वॉज अपॉइंटेड टू स्टडी द सिचुएशन. सिचुएशन को पढ़ने के लिए एक कमिटी अपॉइंट की गई थी. सो कमिटी इज द नाउन हियर. क्यों, कौन सा नाउन है वो? इट इज कलेक्टिव नाउन. ये कमिटी क्या है? ग्रुप ऑफ पीपल को बता रहा है कि काफी सारे लोगों का एक कमिटी बनी है, वो लोग जो है सिचुएशन को स्टडी करेंगे. सो इट इज कलेक्टिव नाउन. माई रिंग इज मेड अप ऑफ गोल्ड. मेरी रिंग गोल्ड से बनी हुई है. सो रिंग एंड गोल्ड. सो रिंग इज कॉमन नाउन क्योंकि कोई भी रिंग हो सकती है. गोल्ड इज मटीरियल नाउन क्योंकि गोल्ड एक मटीरियल है जिससे बहुत सारी ज्वेलरी बनती है. सो दिस इज मटीरियल नाउन. सो चिल्ड्रेन लाइक दिस यू हैव टू कंप्लीट क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7, 8 ऑन योर ओन. Some other suffixes that are used to form abstract noun. So, अब abstract noun को बनाने के लिए कुछ suffix को हम use करते हैं. For example, on. किसी suffix क्या होता है? कोई ऐसे दो या तीन words का group जो किसी भी एक particular word के हम क्या करेंगे? पीछे लगा देंगे. ठीक है? तो हमने किसी भी word के पीछे on लगा दिया तो एक नया word बन गया. al लगाया तो एक नया word बना. SHI पे शिप लगा दिया तो एक नया वर्ड बनेगा. डम लगा दिया, थ लगा दिया, शन लगा दिया, एज लगा दिया एंड AC लगा दिया. तो ये वर्ड्स क्या हैं? ये हैं कुछ सफिक्स जिन्हें हम किसी वर्ड के पीछे लगाएंगे तो एक दूसरे तरीके का एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाएगा. सो लेट्स डू दिस एक्सरसाइज हियर. लेट्स डू बी एक्सरसाइज. नाउ फॉर्म द एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स फ्रॉम दीज वर्ड्स. तो हमें क्या करना है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन को फाइंड आउट करना है इन वर्ड्स में से. फॉर्म बनाना है मतलब मीन्स हमें एक नया एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाना है. सो यहाँ पे आप देख सकते हो कैप्टन एक वर्ड है तो कैप्टन से कौन सा बनेगा? कैप्टन सी. इट विल बी कैप्टन सी. नाउ चिल्ड्रेन द नेक्स्ट इज डीप का बन जाएगा. I am writing it here. Deep का बन जाएगा depth. Idiot का बन जाएगा idiocy. And bore का बन जाएगा boredom. High का बन जाएगा height. So similarly children, you have to find out the abstract noun for the given words. Now let's learn about the gender of noun. अब हम पढ़ेंगे noun को gender में कैसे divide करते हैं. So gender refers to the socially constructed characteristics of men and women. So men and women का जो social group है उसे हम gender कहते हैं. The first comes is masculine gender. If a noun refers to a male, it is said to be masculine gender. अगर किसी male person की बात हो रही है तो उसे हम masculine gender कहते हैं. For example, man, father, king, uncle, etc. Similarly comes the feminine gender. If a noun refers to a female, जब हम किसी female की बात करते हैं, it is called as feminine gender. For example, woman, mother, queen, aunt, etc. Third one is common gender. Common gender क्या होता है? मेल और फीमेल दोनों ही हो लेकिन इट इज़ नॉट स्पेसिफाइड क्या मेल की बात कर रहे हैं या फीमेल की बात कर रहे हैं. सो नाउन इज सेट टू बी इन द कॉमन जेंडर इफ व्हाट इट रिफर्स कैन बी बोथ मेल और फीमेल.
फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट, नहीं पता कि बॉय स्टूडेंट है या गर्ल स्टूडेंट है. ऑर्फन, नहीं पता. बेबी एंड नेबर, हमें नहीं पता इन सारे केसेस में कि किसी मेल की बात हो रही है या फीमेल की बात हो रही है. सो कॉमन जेंडर कैन बी लिविंग थिंग बट इट इज नॉट स्पेसिफाइड वेदर द पर्सन इज मेल और फीमेल. फोर्थ वन इज न्यूट्रल जेंडर. A noun is said to be of the neuter gender if it refers to things that are neither male or nor female. So noun ko hum neuter gender tab kehte hain jab wo na to male ki baat kar raha ho na female ki baat kar raha ho. Noun referring to non-living things. So neuter gender means non-living things are of the neuter gender. For example, stone ho gaya, glass ho gaya, grass ho gaya, sand, book, etc. So the gender is divided into four parts. Masculine, feminine, common and neuter. Objects associated with strength and power are sometimes regarded as male. So, वो जो भी objects हैं जो strength और power को बताते हैं उन्हें हम male consider करते हैं. जैसे sun, death, इन्हें हम male consider करते हैं. Objects associated with beauty and gentleness are usually regarded as female. So, वो ऑब्जेक्ट जिनको ब्यूटी या फिर जेंटलनेस के लिए जाना जाता है उन्हें हम फीमेल कंसिडर करते हैं. फॉर एग्जाम्पल नेचर एंड अर्थ. नाउ लेट्स डू दिस एक्सरसाइज. एक्सरसाइज नंबर सी, इंडिकेट द मास्कुलिन फेमिनाइन कॉमन एंड न्यूट्रल जेंडर इन द फॉलोइंग नाउंस. तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए, आपको बताना है विच जेंडर इट इज. सो फॉक्स इज मास्कुलिन जेंडर. Chair is non-living, so it is neuter gender. Bull is masculine gender. Enemy, कोई भी हो सकता है, boy या फिर girl. So ये है common gender. And wood जो non-living thing है तो ये भी है neuter gender. So similarly, children, find out the gender of these words. Now let's move on to exercise number D. Here we have to change underlined nouns to their opposite gender. मतलब जो underlined words हैं इनका opposite gender लिखना हमें. And rewrite the sentence, make other necessary changes. तो जब gender change करेंगे तो यहाँ पे जो भी pronoun वगैरह है वो भी change हो जाएंगे. So the first one is the king aimed and shot at the doe but missed it. So, यहाँ पे किंग का हो जाएगा क्वीन एंड डो का हो जाएगा बक. तो सेंटेंस क्या बनेगा, द क्वीन एम्ड एंड शॉट एट अ बक बट मिस्ड इट. सेकेंड वन, ही इज अ बिजनेसमैन व्हाइल हिज वाइफ इज अ लॉयर. तो यहाँ पे बिजनेसमैन की जगह बिजनेस वुमेन हो जाएगा और ही की जगह पे शी हो जाएगा. शी इज बिजनेस वुमेन वाइल हिज की जगह हर हो जाएगा. वाइफ की जगह हस्बैंड हो जाएगा. तो क्या सेंटेंस बनेगा सेकंड, शी इज बिजनेस वुमेन वाइल हर हस्बैंड इज अ लॉयर. नाउ द थर्ड वन इज द एम्परर का बन जाएगा एम्प्रेस. ई एम पी R E double S. The Empress asks the lady का बन जाएगा gentleman. The Empress asks the gentleman to speak. Her का बन जाएगा his mind. My uncle has come from America with his wife and a cousin. तो uncle का बन जाएगा aunt. My aunt has come from America with his का बन जाएगा her, wife का बन जाएगा husband and a cousin. तो fourth sentence हुआ children, my aunt has come from America with her husband and a cousin. So children, I hope you have understood this. So complete these questions on your own. Now let's learn about number of nouns.
ऑन द बेसिस ऑफ नंबर और क्वांटिटी नाउन्स कैन बी डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज. सो नंबर के बेसिस पे अगर देखा जाए तो नाउन को टू कैटेगरीज में हम डिवाइड कर सकते हैं. द फर्स्ट वन इज काउंटेबल नाउन एंड द सेकेंड वन इज अनकाउंटेबल नाउन. सो काउंटेबल नाउन्स आर नाउन्स दैट कैन बी काउंटेड एज सिंगुलर और प्लूरल. सो वो नाउन जैसे हम सिंगुलर प्लूरल में काउंट कर सकते हैं उन्हें हम काउंटेबल नाउन्स कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल गर्ल, गर्ल, स्टूडेंट, स्टूडेंट्स एक्सेट्रा. एंड वॉट इज सिंगुलर नाउन? अ नाउन विच रिफर्स टू ओनली वन पर्सन, एनिमल, प्लेस और थिंग. वो नाउन जो सिर्फ एक पर्सन, प्लेस, एनिमल या थिंग के बारे में बताता है वो है सिंगुलर नाउन. फॉर एग्जाम्पल पार्क, कंट्री, टेबल, चेयर, एक्सेट्रा. अ नाउन विच रिफर्स टू मोर देन वन पर्सन, एनिमल, प्लेस और थिंग. वो नाउन जो एक से ज्यादा पर्सन, प्लेस, एनिमल, थिंग के बारे में बताता है वो होता है हमारा प्लूरल नाउन. फॉर एग्जाम्पल पार्क बन गया पार्क्स, कंट्री का बन गया कंट्रीज, टेबल बन गया टेबल्स, चेयर बन गया चेयर्स. Countable noun has a plural form and uncountable does not have one. So countable noun जितने भी होते हैं उनके plural होते हैं, but जो uncountable होते हैं उनके plural नहीं होता, क्योंकि वो already क्या होते हैं, plural form में होते हैं. Now let's learn about countable nouns. Nouns that cannot be counted, ऐसे noun जिन्हें हम count नहीं कर सकते, जैसे air हो गया, rice, water, music, etc. So these are uncountable nouns. Now let's do this exercise number E. Fill in the blanks with the plural form of the nouns in the bracket. So the buffalo sorted away. So buffalo ban gaya buffaloes. BUFFALOES. LOES. These are buffaloes. The buffaloes sorted away. सेकेंड वन वी आर स्टंग बाय मॉस्किटो का बन जाएगा मॉस्किटोज. MOSQUITOES मॉस्किटोज. एंड वैस्प्स WASPS जिसे आप तो तैयार भी कहते हैं, येल्लो कलर की होती है. दीज आर वैस्प्स. द डियर रैन इन टू द फॉरेस्ट एंड दे वर बींग चेज बाई वुल्फ. तो डियर का चिल्ड्रन ध्यान रखना है कि डियर का जब हम प्लूरल की बात करते हैं तो भी वो डियर ही रहता है, उसमें एस नहीं लगाना है. तो डियर विल बी डियर ओनली. द डियर रैन इन टू द फॉरेस्ट एज दे वर बींग चेज बाई वुल्व्स. WLVES. एफ बन जाएगा वी और ई एस लगाना है. फोर्थ वन द एल्फ स्टिच द शू इन रिकॉर्ड टाइम. सो एल्फ बन गया एल्स. स्टिच द shoes in record time. So similarly children, you have to write down the plural of these given sentences. Now children, let's learn about compound nouns. Generally form their plural by adding s. jo compound nouns hain usme jo hai plural banane ke liye generally s add kiya jata hai to the main noun mein. For example father in law ban jata hai fathers in law. स्टेप डॉटर बनते स्टेप डॉटर्स. सम वर्ड्स आर जनरली यूज इन सिंगुलर फॉर्म. कुछ वर्ड्स हैं जिन्हें सिंगुलर फॉर्म में यूज किया जाता है. फॉर एग्जाम्पल पोएट्री हो गया, इन्फॉर्मेशन हो गया, फर्नीचर, सीनरी, मैथमेटिक्स, पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स, एडवाइस, मशीनरी, आर्म्स, एक्सेट्रा. सो ये जो वर्ड्स हैं इन्हें हम सिंगुलर फॉर्म्स में ही यूज करते हैं. नेक्स्ट नाउन्स दैट डिस्क्राइब थिंग्स हैव टू सिमिलर पार्ट्स आर कंसिडर्ड टू बी प्लूरल नाउन. सो ऐसे नाउन जिसमें दो सिमिलर पार्ट्स की बात की जाती है उन्हें हम प्लूरल नाउन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल जीन्स, जीन्स को हम जीन नहीं बोलते हैं. ग्लासेस को ग्लास नहीं बोलते हैं. ग्लासेस मीन चश्मे की बात हो रही है. टोंग्स को टोंग नहीं बोलते हैं. सॉक्स को सॉक नहीं बोलते हैं. सो ये जो वर्ड्स यहाँ लिखे हैं इनमें आप देखोगे एस लगा हुआ है. सो वी कैन नॉट रिमूव दिस एस. तो इन्हें ऐसे ही बोला जाता है, सिंगुलर की बात हो चाहे प्लूरल की बात हो. सम नाउन्स डिवोटिंग अ स्पेसिफिक क्वांटिटी और अमाउंट आर कंसिडर टू बी सिंगुलर. कुछ नाउन हैं जो स्पेसिफिक क्वांटिटी की बात करते हैं उन्हें हम सिंगुलर ही कंसिडर करते हैं. जैसे थ्री डजन एप्पल्स. सो डजन वर्ड जो है एक ही कंसिडर किया जाता है, उसका मतलब नहीं कि बहुत सारे की बात हो रही है या प्लूरल की बात हो रही है. इन्हें हमेशा हम सिंगुलर ही कंसिडर करते हैं. 200 miles. तो 100 mile 200 माइल होगा, 200 माइल्स नहीं होगा.
Some words in English language have been borrowed from Latin. कुछ words हैं English language में जिसे Latin words से लिया गया है. Some nouns Latin origin that and in US. कुछ words है जिसमें last में US आता है. Form the plural by adding ES. तो उनके ऐसे words के last में हमें ES लगा. जैसे circus में आप देख सकते हो US is the last word. अब तो इसको हम अगर plural बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, ES लगाना पड़ेगा. So it will be circuses. Campus will become campuses. Virus will become viruses. Some Latin nouns have two plural form. One English and one Latin. So, कुछ Latin nouns जो है उसमें दो form होते हैं, कुछ English होते हैं और कुछ Latin. So, cactus बनता है cactuses and cacti. Syllabus बनता है syllabuses and syllabi. Some words of French origin too have both English plural and French plural. कुछ words जो है French के वो उसमें इंग्लिश प्लूरल भी होते हैं और फ्रेंच प्लूरल भी होता है. सो चिल्ड्रन लेट्स मूव ऑन टू इफ एक्सरसाइज. करेक्ट द एरर इन द फॉलोइंग. अर्थ रोटेट्स ऑन इट एक्सिस. सो हियर व्हाट इज द करेक्शन. एक्सिस इज रिटन रॉन्ग. इट विल बी एक्सिस. अर्थ रोटेट्स ऑन इट्स एक्सिस. एक है तो एक्सिस, बहुत सारे हैं तो एक्सेस. द बेगर आस्क द एम्परर फॉर आर्म. सो द बेगर आस्क द एम्परर फॉर आर्म का बन जाएगा आर्म्स. 2000s मेंस मार्च्ड टू द टाउन हॉल. अब यहां पे थाउजेंड्स नहीं होगा, ये हो जाएगा थाउजेंड. एस नहीं लगाएंगे, थाउजेंड एस को हटा देना है. A number of crises has crippled the official machineries. So similarly children, do these questions from question number 4 to 8. You have to do yourself as we did the correction in the above questions. Now let's do these two exercises that are given here. You have to fill in the flowchart with one example of each kind of noun. सो यहाँ पे कुछ बॉक्सेस दिए गए हैं, इनमें आपको क्या करना है, इन नाउन्स के कुछ एग्जाम्पल लिखने हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल प्रॉपर नाउन में हो सकता है रमन, कॉमन नाउन में हम एक बॉय लिख सकते हैं, कलेक्टिव नाउन में हम लिख सकते हैं आर्मी, मटेरियल नाउन में लिख दिया पेपर, एब्स्ट्रैक्ट नाउन में लिख दिया ब्यूटी. सो सिमिलरली चिल्ड्रेन यहाँ भी करेंगे हम. जेंडर में क्या आएगा, कोई भी एक जेंडर लिख दो, बॉय लिख दो. मास्कुलिन में किंग लिख दो, फेमिनाइन में क्वीन लिख दो, कॉमन में आप लिख दो स्टूडेंट, एंड न्यूटर में लिख दीजिए स्टोन. सो सिमिलरली कंप्लीट द गिवन फ्लो चार्ट. Now let's move on to H question. Change the following singular nouns in their plural. तो यहाँ पे कुछ singular noun दिए गए, उनको उनके plural form में लिखना है हमें. So here the first one is larva, and it becomes larvae. Next, bacterium becomes bacteria. Axis becomes Access. Curriculum becomes curricula. Similarly, criterion becomes criteria. And so on. So like this children, complete questions from question number 6 to 10 on your own. You have to find out their plurals. Children, now let's move on to paragraph writing. A paragraph is a group of sentences related to one topic of developing one point. So paragraph क्या होता है, कुछ group of words को हम join करके किसी भी एक particular topic पे वो होता है, उससे हम कुछ sentences join करते हैं जो एक particular topic या फिर एक particular point को describe करता है. These sentences are closely related in meaning and are arranged in the systematic manner. So ये जो sentences होता है, इनका जो मीनिंग होता है, ये सारे आपस में रिलेटेड होते हैं, एंड इन्हें जो है एक प्रॉपर सिस्टमैटिक मैनर में
अरेंज किया जाता है. अ पैराग्राफ में स्टैंड इंडिपेंडेंटली, दैट इज इट मे बी शॉर्ट कॉम्पोजिशन कंप्लीट इन इटसेल्फ और इट मे बी अ पार्ट ऑफ अ लॉन्गर कॉम्पोजिशन लाइक इन एसे. सो ये जो पैराग्राफ होता है ये अकेले भी स्टैंड कर सकता है, इंडिपेंडेंट हो सकता है. दैट इज इट मे बी ऑफ अ शॉर्ट कॉम्पोजिशन, ये एक शॉर्ट कॉम्पोजिशन हो सकता है. कंप्लीट इन एन सब्जेक्ट, जब अपनी तरह अपने अंदर ही आप कह सकते हो पूरी तरह से कंप्लीट हो. और इट मे बी अ पार्ट ऑफ अ लॉन्गर कॉम्पोजिशन लाइक एन एसे, या फिर ये किसी एक बड़े से ऐसे के कुछ पार्ट्स हो सकते हैं. द एसेंशियल फीचर्स ऑफ अ गुड पैराग्राफ आर यूनिटी, कोहेरेंस, एम्फेसिस एंड वैरायटी. सो चिल्ड्रेन, जो एसेंशियल फीचर्स होते हैं एक अच्छे पैराग्राफ के, वो होते हैं यूनिटी, कोहेरेंस, एम्फेसिस एंड वैरायटी. तो ये सारे पॉइंट्स हमें ध्यान रखना चाहिए जब भी हम किसी पैराग्राफ को लिख रहे हैं. सो लेट्स लर्न व्हाट इज इन यूनिटी. ऑल द सेंटेंसेस इन अ पैराग्राफ मस्ट ब्रिंग आउट ओनली वन मेन फैक्ट. जितने भी सेंटेंसेस होते हैं किसी भी पैराग्राफ में, वो एक मेन फैक्ट की तरफ इशारा करते हैं या उसकी तरफ लेके जाते हैं, थॉट और आइडिया. सेकेंड वन इज कोहेरेंस. एग्जाम्पल्स और इवेंट्स विच हैव नो बियरिंग ऑन द टॉपिक मस्ट बी अवॉइडेड. सो ऐसे एग्जाम्पल्स या फिर इवेंट्स जिसमें जिसका आप कह सकते हो टॉपिक से कुछ रिलेशन ना हो, ऐसे सेंटेंसेस को हमें अवॉइड करना चाहिए. अ पैराग्राफ मस्ट ब्रिंग आउट पॉइंट बाय पॉइंट लॉजिकल डेवलपमेंट ऑफ द टॉपिक. सो ये जो पैराग्राफ होता है ये इसको क्या करना चाहिए, इसमें जो है जो भी हम कहना चाहते हैं वो पॉइंट बाय पॉइंट होना चाहिए, जिसमें ये भी पता चलना चाहिए जो टॉपिक है उसका लॉजिकल डेवलपमेंट है या नहीं. नेक्स्ट थर्ड पॉइंट इज एम्फेसिस. इन आ पैराग्राफ वी कैन इंक्लूड अ फ्यू आइडियाज. पैराग्राफ में हम कुछ आइडियाज को इंक्लूड कर सकते हैं और अ फ्यू इवेंट्स रिलेटेड टू द सेंट्रल थीम. सो जो भी हमारा सेंट्रल थीम है उससे रिलेटेड हम कुछ आइडियाज और कुछ इवेंट्स को रिलेट कर सकते हैं. दीज आइडियाज कैन नॉट बी इक्वली इम्पॉर्टेंट. ये जो आइडियाज हैं ये उतने ही इम्पॉर्टेंट नहीं हो सकते हैं. सम ऑफ देम मे बी मोर मच मोर इम्पॉर्टेंट देन अदर्स. कुछ आइडिया ऐसा हो सकता है कि ज़्यादा इम्पॉर्टेंस के हों. एम्फेसिस मीन्स दैट वी शुड गिव ईच आइडिया और इवेंट एंड एज मच इम्पॉर्टेंस एज इट डिजर्व्स इन रिलेशन टू द सेंट्रल थीम. सो एम्फेसिस का मतलब है चिल्ड्रेन कि जो भी आइडिया है उस पर या जो भी इवेंट है उसके हर एक पार्ट पर हम इक्वल इम्पॉर्टेंस दें, इक्वल जो है इम्पॉर्टेंस दे जितना वो डिजर्व करता है. नेक्स्ट कम्स वैरायटी. व्हेन वी टॉक ऑफ वैरायटी इन अ पैराग्राफ, जब भी हम पैराग्राफ में वैरायटी की बात करते हैं, इट इज़ नॉट वैरायटी इन द थीम. तो इसका मतलब ये नहीं कि हम थीम की वैरायटी की बात कर रहे हैं. देयर शुड बी अ वैरायटी इन सेंटेंस फॉर्मेशन सो दैट द पैराग्राफ डज नॉट बिकम डल. सो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जो वैरायटी है वो सेंटेंस फॉर्मेशन में होनी चाहिए ताकि हमारा जो पैराग्राफ है वो डल ना लगे. सो दीज वर अ फ्यू ऑफ द पॉइंट्स दैट वी शुड रिमेंबर व्हेन वी राइट अ पैराग्राफ. नाउ चिल्ड्रन लेट्स लर्न अबाउट सम हिंट्स ऑन पैराग्राफ राइटिंग. सो यहाँ पे कुछ हिंट्स दिए गए हैं, लेट्स रीड इट. समटाइम्स शुड बी डिवोटेड टू थिंकिंग एंड ग्रेस्पिंग द एग्जैक्ट मीनिंग, सिग्निफिकेंस an implication of the given topic. So कुछ जो हमारा जो time है वो devote होना चाहिए किस चीज़ की तरफ, thinking and grasping की तरफ, the exact meaning of the given topic. जो हमारा जो topic है उसका जो exact meaning है उसके बारे में हमें सोचना चाहिए, चीज़ों को grasp करना चाहिए, signify करना चाहिए और implicate करना चाहिए. अरेंज योर आइडियाज एंड राइट डाउन द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स इन द लॉजिकल ऑर्डर. आप अपने आइडियाज को अरेंज करो और उन्हें एक प्रॉपर लॉजिकल ऑर्डर में ही लिखें, इन विच दे शुड बी डेवलप्ड, जिसमें उन्हें डेवलप करना चाहिए. देयर शुड बी नो ओमिशन, नो रिपीटेशन एंड नो डिग्रेशन. सो पैराग्राफ में ये तीनों चीज़ें नहीं होनी चाहिए.
द पैराग्राफ शुड बिगिन विद अ स्ट्राइकिंग सेंटेंस एक्सप्रेसिंग द मेन आइडिया. सो पैराग्राफ को जब भी हम स्टार्ट करें तो हमें इस बात का ध्यान देना चाहिए कि पैराग्राफ हमेशा एक स्ट्राइकिंग सेंटेंस से स्टार्ट होना चाहिए जो हमारे उस पैराग्राफ का मेन आइडिया बताए. दिस अराउज द रीडर्स इंटरेस्ट. जिसको पढ़ने के बाद क्या होता है, जो भी रीडर होता है उसका इंटरेस्ट बढ़ जाता है. फोर्थ वन इज द सेंटेंस शुड बी अरेंज्ड इन द लॉजिकल ऑर्डर एंड द पैराग्राफ शुड एंड विद अ सेंटेंस विच सम्स इट अप. सो यहाँ पे जो फोर्थ पॉइंट है वो कह रहा है कि जो भी सेंटेंस है उन्हें लॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना चाहिए और जो पैराग्राफ है वो हमेशा एंड करे ऐसे सेंटेंस के साथ जो उसको कंक्लूड कर रहा हो. When you have to develop an argument, sentence should be arranged in a way so that climax is reached toward the end. So, जब भी आप किसी argument वाले paragraph को लिख रहे हो, means जिसमें आप किसी से argument कर रहे हो, so ऐसे paragraph अगर आप जब develop कर रहे हो तो उसके climax में जो है climax जो है end तक ही आना चाहिए. Sixth point says a paragraph should read as a complete and coherent piece of composition. जो paragraph है वो एक complete और coherent piece of composition होना चाहिए, couched in an engaging style. So इसे जो है एक engaging style में develop करना चाहिए. The sentences must follow a logical sequence. जो भी sentences हैं उन्हें logical sequence को follow करना चाहिए to make the paragraph a coherent one. Paragraph को एक coherent बनाने के लिए. Now let's learn about some examples of paragraph. आप जो next page है उसमें कुछ examples दिए गए हैं paragraph के. What are they? The first example is my pet. So here you can see children, there's a paragraph on my pet. So let's see what's written here. I have a German Shepherd as my pet and I absolutely adore him. So यहाँ जो हमारा writer है उसके पास एक German Shepherd dog है और जिसको वो बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं. He is very cute and cuddly. His name is Dazzle and we are best friend. So बहुत ही ज़्यादा cuddly है, cute है और मैं उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और उसका नाम भी यहाँ पे लिखा हुआ है. And the name is Dazzle. He is very protective of me and makes me feel safe when I am alone at home. So बहुत ज़्यादा protective है मेरी तरफ और जब भी मैं घर पे अकेले रहता हूँ तो मुझे safe feel कराता है. He never fails to make me cheerful, especially in the morning. वो कभी भी मुझे cheerful feel कराने में fail नहीं होता है. He loves to go for a walk with me and wants to accompany me wherever I go. तो उसको मेरे साथ walk पे जाना अच्छा लगता है और मुझे accompany करता है जहाँ भी मैं जाता हूँ. With his tongue lolling and tail wagging, ready to give me a hearty welcome. तो वो क्या करता है, जब भी वो मुझे देखता है तो उसका जो टंग है वो लॉल करता है और जो टेल है वो वैग करती है, जिससे कि वो ये मुझे पता चल जाता है कि वो मुझे वेलकम कर रहा है. एट टाइम्स ही एवर गेट्स एंग्री विथ मी बट व्हाट बाइंड्स अस इज हिज इन अनफ्लिंचिंग लॉयल्टी एंड द डिवोशन टू मी. सो यहाँ पे ये हमारे जो राइटर है वो कह रहे हैं कि कई बार क्या होता है, हम दोनों में झगड़ा हो जाता है, वो मुझसे गुस्सा हो जाता है, लेकिन हमारा जो प्यार है, लॉयल्टी है, डिवोशन है उसका मेरी तरफ, वो हमेशा ही रहता है. इफ़ आई एम एवर एब्सेंट आई जस्ट सिट एंड टॉक थिंग्स आउट विथ हिम. जब भी मैं उदास होता हूँ तो मैं उसके साथ बातें करता हूँ, अपनी प्रॉब्लम्स को उसे बताता हूँ. ही सिट्स एंड लिसन्स इंटेंटली और वो उस बैठता है और मेरी बातों को सुनता है. आई गेस दिस इज द बेस्ट पार्ट ऑफ हैविंग अ पेट, समवन who can sit and listen to you and not make judgments. तो मुझे ऐसा लगता है कि पेट को अपने घर में रखना एक बहुत ही अच्छा डिसीजन था मेरी लाइफ का एक बहुत ही अच्छा पार्ट था, क्योंकि कोई एक ऐसा इंसान है जो आपको सुनेगा बट आपको जज नहीं करेगा. इवन इफ आई हेट हिम और स्कोल्ड हिम, भले ही मैं उसे मार दूँ या स्कोल्ड कर दूँ, ही स्टिल लव्स मी, वो फिर भी मुझे प्यार करता है. That's unconditional love. और इसी को ही unconditional love कहते हैं. So children, आपने देखा कैसे हमारा paragraph start हुआ and how it ended. So all the points written here are appropriate and according to the topic. So like this you have to write down the paragraph. The next paragraph is importance of education. Education is very important tool for everyone to succeed in life and to learn things. Something new. It helps a lot
अब आप देखो कि जब आपने ये पैराग्राफ्स पढ़ना शुरू किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एजुकेशन इज अ टॉपिक, इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन हमें लिखना है। तो टॉपिक क्या हमने पहले फर्स्ट लाइन क्या लिखी, एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट टूल फॉर एवरीवन टू सक्सीड इन लाइफ, और जो कि एक सच्चाई है, रियलिटी है। सो ऐसे कुछ लाइन से आपको पैराग्राफ स्टार्ट करना है, फिर दिए हुए जो पॉइंट्स यहाँ पे हैं उन्हें आपको लिखना है, यू हैव टू रीड इट। And in the last we can see good education gives many purposes of, to the life such as enhancement of the personal advancement, increase social status, set goals of life etc. So आप देखो कि paragraph को कैसे end किया गया है। So इन चीज़ों का ध्यान रखना है and like this you have to write down the given paragraphs. So you have to write the paragraph on importance of internet. Internet हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। Become an early riser. हमें जल्दी उठने की हैबिट डालनी चाहिए, कैसे हो सकता है ये, हम इसके ऊपर आपको एक पैराग्राफ लिखना है। थर्ड वन इज व्हाट फ्रेंडशिप मीन्स टू मी, फ्रेंडशिप मेरे लिए क्या है। फोर्थ इंपॉर्टेंस ऑफ मनी, मनी क्यों इंपॉर्टेंट है। फिफ्थ वन माई ड्रीम्स एंड फियर्स, मेरे जो सपने और मेरी फियर्स जो हैं। सिक्स वन इज बी विलिंग टू लर्न फ्रॉम फ्रेंड्स एंड फैमिली, फैमिली और फ्रेंड से क्या क्या चीज़ें हम सीख सकते हैं। सो यू हैव टू राइट डाउन द पैराग्राफ ऑन द गिवन टॉपिक्स। सो चिल्ड्रेन आई होप दैट यू एंजॉयड लर्निंग पैराग्राफ राइटिंग एंड आई विल बी मीटिंग यू सून विद अ न्यू वीडियो। टिल देन स्टे रिलेटेड एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।